अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुल्ला और आप देख रहे हैं क्रिकेट लेवर अब्दुल्ला राशिद शो। तो दोस्तों, दिन भर की बड़ी बड़ी खबरें लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। सबसे पहले तो पाकिस्तान वर्सेस जो वेस्ट इंडीज़ का पहला मैच स्टार्ट था, बारिश की नज़र मैच हो गया, मैच को कर दिया गया कैंसिल। और मैच पहले तो मैच बारिश हो रही थी, बारिश को रोक दिया, बारिश ख़त्म हुई तो मैच को स्टार्ट करवाया गया, रिड्यूस ओवर्स को करवाया गया। उसमें तफसीलन बात करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लास्ट में सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलेगा। नंबर वन जो खबर है वो यही है कि पाकिस्तान वर्सेस वेस्ट इंडीज़ को जो मैच खेला गया बल्कि अभी जो रिड्यूस करके ओवर्स को 9 ओवर्स का मैच कर दिया गया। इस मैच में लग रहा था कि पाकिस्तान जीत जाएगा, लेकिन अब मैच यानी कि वेस्ट इंडीज पाकिस्तान ने टॉस जीता और पाकिस्तान ने बॉलिंग करने का फैसला लिया और वेस्ट इंडीज़ को बैटिंग की दावत दी। जब वेस्ट इंडीज़ बैटिंग करने आया तो लग रहा था पाकिस्तान अच्छी बॉलिंग करके संभाल लेगा, उसके बाद पाकिस्तान चेसिंग कर लेगा। जब वेस्ट इंडीज़ ने अपने 85 बोर्ड पर लगा दिया, बैटिंग कर ली, तो हमने कहा कि पाकिस्तान अब भी चेस करने का, पाकिस्तान जितने हिटर्स पाकिस्तान आज प्लेइंग 11 में लेके आए तो पाकिस्तान अच्छा चेस कर सकता है। लेकिन उसके बाद जो से न्यूज़ आई वो आई है कि वहाँ पे वेस्ट इंडीज़ यानी कि जो बर्बाडोस है वहाँ पे अंदर बारिश होनी स्टार्ट हो गई बर्बाडोस में, तो जिसके वजह से मैच को कर दिया गया कैंसिल। पाकिस्तान अब पहला मैच तो पाकिस्तान का वो गवा दिया गया, यानी कि वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड ने कैंसिल कर दिया। अब दूसरा मैच भी कैंसिल कर दिया, अब हो गए 3 मैचेस। अब जो 2 जीतेगा तो अगले 2 जो जीतेगा वही सीरीज़ को जीत पाएगा, वरना तो कोई और जीत नहीं पाएगा। लेकिन अगर 4 मैचेस होते तो पाकिस्तान अभी पहला मैच जीत के अपने थोड़ी सीरीज़ के लिए अपने आप को स्टार्ट करता आगे। लेकिन अब अलबत्ता मुश्किल हो जाएगी। जो वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट यानी कि वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड ने जो पिच बनाई है बर्बाडोस के अंदर, वो बहुत बुरी पिच बनाई है बर्बाडोस के अंदर। कोई इतनी अच्छी पिच नहीं थी बर्बाडोस के अंदर, बिल्कुल स्लो पिच थी। पैसा हमने कहा था स्पिनर्स को ज़्यादा खिलाना पड़ेगा और बाबर का अच्छी डिसीजन थे, बाबर स्पिनर्स को ज़्यादा अच्छा खिलाया। लेकिन थोड़ा सा अगर आप हफीज़ से 1 ओवर और करवा लेते वहाँ पर तो ज़्यादा अच्छा बेहतर हो सकता था। 85 स्कोर से कम हो सकता था। वहाँ शताब ने अच्छी बॉल करके दी, आपको हफीज़ ने वहाँ 1 विकेट लेकर दी और हसन अली ने बहुत अच्छी कमाल की बॉलिंग की। इसके अंदर बात की जाए तो शर्जील खान और फखर दोनों को मैच के अंदर खिलाया। अगर साहब वसीम जूनियर का डेब्यू कराया गया मैच में आज, तो बहुत अच्छी वसीम जूनियर ने बॉलिंग की है। साथ वसीम जूनियर ने 1 विकेट भी ले लिया। आज वसीम जूनियर की बैटिंग में हमें देखने को मिली था। शर्जील की बैटिंग में नजर आने के लिए कि शर्जील अल्लाह का यानी कि बेहतर ही है कि आज मैच नहीं हो पाया, यानी कि पाकिस्तान की बैटिंग नहीं हो पाई क्योंकि बिल्कुल स्लो पिच थी जहाँ पे बड़े बड़े हिटर्स ना यानी कि फेल हो रहे थे। तो शर्जील ने बिल्कुल फेल हो जाना था, तो अगले मैच में शर्जील को उन्होंने खिलाना था। बेहतर हो गया शर्जील को, यानी कि अगले मैच में जब बर्बाडोस की पिच खत्म हो जाएगी, अब दूसरी जगह जाएंगे, वहाँ की पिच होगी तो वहाँ पर भी अब 31 जुलाई को मैच होना, तो 2 दिन अब ब्रेक का तो वापस पूरा हम 2 दिन के अंदर प्लेइंग 11 बताएंगे हम आपको। लेकिन उससे पहले कि आज पाकिस्तान का मैच, पहले हम काफ़ी जो क्रिकेट फैंस हैं काफ़ी देर वेट करके पाकिस्तान का मैच कब स्टार्ट होगा। अब फाइनली मैच स्टार्ट हुआ तो मैच को कैंसिल कर दिया गया। अलबत्ता यानी कि पाकिस्तान ने अच्छी परफॉर्मेंस दिखानी थी। मुझे उम्मीद थी कि पाकिस्तान अच्छी बॉलिंग कर सके, यानी कि अच्छी बॉलिंग को पाकिस्तान ने कर दी थी। मुझे उम्मीद थी कि पाकिस्तान अच्छी बैटिंग अपने स्ट्रॉन्ग यानी कि प्लेइंग 11 के साथ गया था। प्लेइंग 11 आपको एक बार पढ़ के सुनाया था पाकिस्तान आज कौन सी प्लेइंग 11 के साथ गया था। प्लेइंग 11 में शर्जील खान थे, फ़खर जमान थे, मोहम्मद रिजवान थे और बाबर आजम थे। सब मोहम्मद हफीज़ थे। आजम खान को खिलाया गया, आजम खान में जो मुस्बा इलाका और ट्रस्ट करते हैं आजम खान पे, उन्होंने खिलाया गया आजम खान को। सब वसीम जूनियर थे, आपके शताब खान थे, आपके फिर इमाद वसीम को आपने नहीं खिलाया पहले, यानी कि आज के फर्स्ट T20 के अंदर आपने उनकी जगह वसीम जूनियर को ट्राई किया। वसीम जूनियर थे, शताब खान थे और उसके हसन अली थे, शाह थे, उस्मान कादिर थे। ये आपके प्लेइंग 11 थी। उस्मान खाते और उसके बाद विकेट्स में आए तो हसन अली ने बहुत अच्छी विकेट ली, यानी कि हसन अली ने बहुत कमाल की गेंदबाजी की, 2 ओवर्स निकाले और 11 स्कोर लिया हसन अली ने टोटल और 2 विकेट छिटका दी। हसन अली ने बहुत अच्छी बॉलिंग की। उसके बाद उस्मान कादिर ने 1 विकेट ले ली, एक हफीज़ ने विकेट ले ली, साथ एक वसीम जूनियर ने विकेट ली। कोई पाकिस्तान ने यानी कि 85 उनके 5 डाउन कर दिए थे, 9 ओवर्स पूरे हो गए थे 85 के। 86 का टारगेट मिल गया था पाकिस्तान को, 85 का बोर्ड पर लग गया था वेस्ट इंडीज़ की तरफ से, 86 का टारगेट मिल गया था। लेकिन लग रहा था पाकिस्तान सब मुश्किल भी कंडीशन थी, बहुत मुश्किल भी पाकिस्तान के लिए हो सकती थी। यहाँ पे अगर पाकिस्तान के ओपनर फेल हुए थे तो यहाँ पे आगे जाने बैट्समैन जो थे उनके लिए मुश्किल हो जानी थी। लेकिन अलबत्ता चलो शायद बेहतर भी हो गया, शायद नहीं भी बेहतर हुआ। लेकिन अब अगर जो 31 जुलाई को मैच होगा उसमें हम उम्मीद कर सकते हैं कि लेकिन उसके लिए भी वेदर की बहुत बुरी अपडेट थे, बहुत बुरी मैचेस के अपडेट थे हमारी जो वेस्ट इंडीज़ की तमाम सीरीज़ हैं। जिसके कल की हमारे जो चैनल शो होगा, यानी कि उसके अंदर हम पूरी जो न्यूज़ हैं वो सारी आपको बताएंगे। आज तो पाकिस्तान के मैच के बारे में तफसील में बात कर रहे हैं, कल वगैरह सारी न्यूज़ को शेयर करेंगे हम। इसके बाद बात की जाए तो पाकिस्तान के जो हसन अली बहुत कमाल की बॉलिंग कर रहे हैं। हसन अली ने पूरे अच्छी तरीके से बॉल को स्विंग कर रहे थे। हसन अली स्लो वन डाल रहे थे, स्लो भी कर रहे थे, स्विंग भी कर रहे थे। स्लो जितना क्या था, स्लो पिच थी, जितना स्लो करेंगे उतना बेहतर होगी। हसन अली उसी को यूज़ कर रहे थे, पिच को यूटिलाइज़ कर रहे थे अपने आप पे और स्लो जितना हो सके बॉल को स्लो कर रहे थे और
दो उनके लेग पे चौके पर यानी कि लेग पे लग के बॉल चौक बाउंड्री की तरफ गई थी। तो वो इनको तो स्कोर इनकी बॉलिंग में नहीं आया स्कोर ऐड हुआ, लेकिन पार ने लेग की तरफ कहा था कि क्योंकि वो स्विंग अच्छे खासा स्विंग कर रहे थे, बैट्समैन नहीं समझ पा रहे थे। तो लेकिन हफीज़ ने भी, जब हफीज़ को छक्का पड़ गया पहली बॉल पे, लेकिन उसके बाद हफीज़ ने फिर उनके यानी कि अपने उसी बैट्समैनों को खेलने दिया, अपनी बॉलिंग बहुत मुश्किल से खेलने दिया। एंड पर जाकर हफीज़ ने फिर विकेट भी ले ली, बड़ी अच्छी तरीके से हफीज़ ने बॉलिंग की है। तो मुझे लग रहा है कि हफीज़ वर्ल्ड T20 में हमारे लिए बेहतर बॉलर बन जाएंगे। बैटिंग से ज़्यादा मुझे हफीज़ की बॉलिंग से ज़्यादा इंटरेस्ट हो रहा है, क्योंकि हफीज़ साहब लेफ्टी को पकड़ते हैं, बड़े इजीली लेफ्टी आउट हो जाते हैं हफीज़ की बॉल पे। हफीज़ बॉल को स्विंग बड़े अच्छे तरीके से करना जानते हैं हफीज़। इसके बाद बात की जाए तो आपका प्लेइंग 11 में थोड़ी सी चेंजेस और करनी चाहिए थी कि आपको ईमान सिंह को खिलाना चाहिए था, वैसे वसीम जूनियर को आपको शाहीन को रेस्ट करवाना चाहिए था। शाहीन की जगह आप किसी और को डेब्यू करवाते, यानी कि ईमान सिंह को भी शक आप ले आते। वसीम जूनियर थे, आपको वैसे ही बॉलर थे, आपके पास बहुत ज़्यादा बॉलर हो गए थे, पेसर हो गए थे, लगभग ज़्यादा स्पिनर्स को खिलाना चाहिए था आपको इस मैच के अंदर। और साथ साथ बात की जाए तो आजम खान से बेहतर मेरा ख्याल था आपको सुहेब मकसूद की ऑफर मिलनी थी, लेकिन अब खैर अलबत्ता मैच नहीं हो पाया तो कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि बैटिंग शायद आजम खान बेहतर करते थे। तो अगले मैच जो मैच होगा उसमें प्लेइंग 11 दोबारा हम एक दिन पहले बताएंगे कि प्लेइंग 11 क्या होनी चाहिए इस मैच की, क्योंकि इस मैच में कंडीशन और थी, अब उस मैच में कंडीशन और होगी। तो देखते हैं उस मैच में क्या क्या, क्योंकि अगला जो से यानी कि पिचेस जोन से अगली होली होंगी उसमें 200 स्कोर लगा हुआ है बोर्ड पे। तो देखते हैं पाकिस्तान कितना बेहतर सकता है। लेकिन एंड पे आकर जो सा मैं कहता हूँ ऑस्ट्रेलिया सॉरी वेस्ट इंडीज से फंस रहा था, अगर वहाँ पे आके उनके जो कप्तान के प्लाड आके अच्छी इनिंग 9 बॉलों पे 21 स्कोर 22 स्कोर की इनिंग ना खेलते तो वहाँ पे पाकिस्तान ने यानी कि पाकिस्तान का और स्कोर कम हो जाता था। वहाँ पे अच्छी हिटिंग कर दी उन्होंने, शाहीन के ओवर्स में भी और साथ पीछे पेसर्स के ओवर में उन्होंने अच्छी हिटिंग की। वहाँ पे भी इनकी गेम ऊपर आके जो ना ये नीचे लेट डाउन हो रहे थे, लेकिन थी कि प्लाट से उनका स्ट्राइक रेट बहुत कम था, लेकिन अब स्ट्राइक रेट उनका अबव हुआ। वो भी कल के शो में बताएंगे कि उनका स्ट्राइक रेट कितना हो गया। तो तफसीलन सब हम सारे कल के जो सा शो होगा उसमें सारी न्यूज़ को इकट्ठा करके आपको दिखाएंगे, हम सारे बताएंगे न्यूज़ क्या होती हैं, यानी कि क्या क्या न्यूज़ होंगी। उसके बाद हम बताते हैं कि आज का मैच कैंसिल हो गया पाकिस्तान का। पहले तो रिड्यूस कर दिया गया ओवर्स को, 9 ओवर्स का मैच करवा दिया जाएगा। पहले तो लग रहा था कि शायद 5 ओवर का मैच ना होते, शायद कहीं ऐसा भी हो रहा था 5 ओवर का मैच ना होता, कहीं ऐसा भी हो सकता था। उस टाइम पे लग रहा था कि 15 ओवर्स का मैच होता, कुछ नहीं पता था। लग भी रहा ये भी लग रहा था कि मैच हो ही ना, बिल्कुल भी ना हो, 9 ओवर्स भी ना किया जाए। तो चले पाकिस्तान ने बॉलिंग अच्छी की है, सारे पाकिस्तान के बॉलर्स ने अच्छी बॉलिंग की है। शाहीन ने थोड़ी सी बेहतर बॉलिंग की, लास्ट ओवर शाहीन ने अच्छा निकाल दिया वहाँ पे, फिर पर पड़ा भी उन्हें स्कोर, लेकिन थोड़ा सा 2-3 बॉलिंग उनकी अच्छी निकली है वहाँ पे। शदाब ने बॉलिंग की अच्छी की है, शदाब को क्रीज के हिटिंग करने चाह रहे थे लेकिन नहीं लगा पा रहे थे शदाब को, लेकिन जो जिसका बाउंस शदाब को मिल रहा था वही ना। आज प्ले के पिच स्लो पिच थी जिसमें अंदर बॉलर्स को ज़्यादा हेल्प हो रही थी, यानी कि स्पिनर्स को ज़्यादा हेल्प हो रही थी, पेसर्स को नहीं हेल्प थी इस पिच पे। लेकिन फिर भी हसन अली जिस तरह पिच का फ़ायदा उठा के स्लो बॉल स्लो वन डाल रहे थे हसन अली को फ़ायदा हो रहा था। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, कब तक है अल्लाह हाफ़िज़। नसर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल पे अगर आप मेरी वीडियो देखते हो चैनल को लास्ट में सब्सक्राइब भी किया करें। बाय बाय।